ईस्टर्न रेलवे में जो ये ICF and LHB कोच चलती है, इसकी व्हील की लाइफ स्पैन कितनी होती है? पटरी में भाग रही ये दोनों ट्रेन की अलग अलग लाइफ स्पैन है, यानी कि दोनों का जो चक्का है वो वक्त के साथ खराब हो जाता है, फिर इसे रिप्लेस किया जाता है। तो ICF ट्रेन का जो व्हील होता है वो चलता है 2 लाख से 2,40,000 किलोमीटर। इसके बाद चक्का का शेप खराब हो जाता है तो इसे रीप्रोफिलिंग करा जाता है मशीन से। इसके बाद ये व्हील फिर से 2 लाख किलोमीटर चल सकती है, फिर से इसे रीप्रोफिलिंग करा जाता है। एक चक्के को 8 से 12 बार रीप्रोफिलिंग कर सकते हैं। वैसे ये प्रोडक्ट में क्लिक करके ये स्टीम इंजन का सेट देखो नया आया है।